जब खुद से सब कुछ मैनेज ना हो पा रहा हो तो किसी और का सहारा लेने में कोई बुराई नहीं है। चाहे मैं उन पर बोझ ही क्यों ना बन जाऊं। जानते हो, कुछ लोगों को एक औरत का ख्याल रखना ज्यादा बेहतर लगता है। अब सबकी अपनी पसंद होती है ना तुम। हाँ वो तो जरूर है, पर बस किसी ऐसे को ढूंढ लो जो तुम्हारा ख्याल रख सके। ऐसे बात मत करो जैसे तुम्हें सब कुछ पता है। तो तुम्हें क्या लगता है मुझ जैसी खूबसूरत कॉलेज की लड़की का कोई अमीर चाहने वाला नहीं होगा? तुम्हारा चेहरा देखो। तुम पूरी पागल